हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आपका हमारे एक और न्यू वीडियो में। तो आज पिछला वीडियो आप लोग देखे होंगे रॉयल एनफील्ड का, जो अपना रॉयल एनफील्ड में ल्यूविंग वगैरह किए थे और चैन क्लीन वगैरह का। तो रॉयल एनफील्ड से संबंधित ही एक और न्यू वीडियो में स्वागत है आज आपका। तो हमारे बाइक में पहले ये मिरर लगा हुआ था, जो कि बाइक के साथ में ही दिया था। जो न्यू परचेज जब बाइक किए थे उसके साथ में ही मिरर दिया था, लेकिन कुछ दिन बाद यूज करने के बाद इसमें एक प्रॉब्लम आने लगा, जो आपको मैं अभी दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए, जब भी गाड़ी जब ड्राइव करता था तो उससे एक आवाज़ आने लगता था। आप लोग को पता चल नहीं रहा होगा, देख लीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा इरिटेटिंग हो गया था हमारे लिए। तो हमने खरीदा है रॉयल एनफील्ड से एक दूसरा मिरर। आप लोग देख सकते हैं, एक राइट साइड का है और एक लेफ्ट साइड का है। तो ये क्रोम था, इसका कीमत अभी मार्केट में लगभग 650 रुपये में दे रहा था, लेकिन हम लोग अभी बाइक के कलर का ही ब्लैक में खरीदे हैं। तो आपको दिखाना चाहेंगे दोनों मिरर। ये आपको पड़ेगा 500 रुपये का एक पीस, पर पीस 500 रुपये का। क्वालिटी वगैरह आप देख लीजिए, कितना ही अच्छा इसका भी प्रीमियम क्वालिटी है। और दूसरा मिरर भी आपको ढूंढकर मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए दूसरा। तभी हमारे पास दोनों न्यू मिरर है। तो इसमें कोई आवाज़ वगैरह देख सकते हैं आप लोग, बिल्कुल भी नहीं है। और इसमें देख सकते हैं आप लोग, तो बहुत इरिटेटिंग हो गया था, जबकि दोनों का क्वालिटी और सारा कुछ सेम है। एक बार आपको नज़दीक देखिए, थोड़ा सा नज़दीक से दिखा दीजिए ध्यान करके। ये देखिए ब्रांडिंग, इसका भी सेम ही ब्रांडिंग है, फेम FIEM करके, और इसका भी सेम ही है FIEM। और दोनों का नंबर वगैरह भी एकदम सेम है। तो एकदम जेन्युइन रॉयल एनफील्ड से जेन्युइन ब्रांड से ही खरीदे हैं इसको, जो 500 रुपये में पड़ा है, यानी कि 1000 में 2। क्वालिटी वगैरह बहुत ही अच्छा है। तो चलिए अब हम इसको अपने बाइक में इंस्टॉल करेंगे और आपको दिखाएंगे कि कैसा लगता है। पहले से क्रोम था, पहले से ये वाला क्रोम था, लेकिन अब इंस्टॉल होगा ये वाला। तो चलिए अब हम लोग बाइक में देखेंगे कैसा लगता है। ऐसे बाइक का कलर ब्लैक है, तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा ब्लैक के साथ ब्लैक। तो चलिए अब बाइक में इसको इंस्टॉल करते हैं। तो लीजिए, अब हम लोग आ गए हैं मिरर के साथ बाइक में लगाने के लिए। तो देखिए अब हम लोग इंस्टॉल करते हैं इस मिरर को। इसको बस एंटी क्लॉकवाइज घुमा देना है और ये फिर सेट हो जाएगा। देखिए एक मिरर अपना बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो गया है। तो अब तो देखिए, अब दूसरा मिरर भी हम लोग बस कस ही चुके हैं। उसके बाद नीचे वाला नॉब से आप लोग इसको टाइट कर सकते हैं जितना पे आपको रखना है। और ये भी अब बिल्कुल सेट हो चुका है। तो अब आगे से एक बार दिखा दीजिए कि कैसा लुक आ रहा है। आप लोग देख सकते हैं, एकदम जो पहले वाला क्रोम वाला था उससे अच्छा लुक अब आ रहा है देखने में। ब्लैक के साथ ब्लैक एकदम मैच कर गया है। गाड़ी आगे से भी देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और बिना मिरर के तो आप चला ही नहीं सकते। हाईवे वगैरह पे पीछे से बहुत ही तेज़ में गाड़ी पास करती है, तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। इसलिए मिरर बहुत ज़्यादा जरूरी था लगाना। तो हमने मिरर इंस्टॉल कर लिया अपने बाइक में। अब देखिए लुक कितना ही गजब आ रहा है, एकदम हाथी बुलेट अपना। तो अपना अब इंस्टॉल हो चुका है। आप लोग देखें वीडियो में कि मिरर अपना इंस्टॉल हो गया है। तो इसी तरह का और ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और फॉलो करें। तब तो मिलते हैं आपसे किसी नए ब्लॉग में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।